दुनिया की 3 ऐसे अजीबो गरीब साइकिल जिसे खरीदने के लिए मोदी जी को भी ट्रेन में फिर से चाय बेचना पड़ेगा, और आखिरी वाला देखकर तुम्हारा रिएक्शन कुछ ऐसा रहेगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर तुम पापा की शेरनी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और अगर तुम मर्द के बच्चे हो तो वीडियो को लाइक कर दो। अगर तुमने कुछ नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा, तुम कुछ और हो तो जल्दी जल्दी करो। नंबर 1 पर आता है यह वाला स्नो साइकिल। इसे चलाने के लिए तुम्हें बर्फीलो जगह पर जाना पड़ेगा। नंबर 2 घोड़े वाली साइकिल। इसे तुम जब चलाओगे तो तुम्हारा क्रश भी देख के पागल हो जाएगा। और आखिरी में आता है यह वाला मिक्की माउस साइकिल। ये देखने में तो साइकिल लग रहा है, लेकिन ये रॉकेट से भी ज्यादा तेज चलता है। तुम्हें कौन सा वाला चाहिए कमेंट करो।